पहले रिक्वायरमेंट दुबई के लिए आई हुई है। यह रिक्वायरमेंट स्टील फैब्रिकेशन एंड इरेक्शन कंपनी द्वारा पोस्ट की लेटेस्ट रिक्वायरमेंट है। ये एयरपोर्ट प्रोजेक्ट के लिए रिक्वायरमेंट आई हुई है। इसका शॉर्ट लिस्टिंग इन प्रोग्रेस में है। अगर आप मुंबई, वाइजैक, बड़ौदा, सूरत, कोलकाता और झारखंड में लोकेटेड हैं तो इसका वॉक इन इंटरव्यू 16 और 17 अगस्त को किया जाएगा। अगर बात करें डिजाग्नेशंस की तो इसमें फैब्रिकेटर, स्टील एंड स्ट्रक्चर्स की आई हुई है। 50 नंबर रिक्वायरमेंट है। अगर बात करें सैलरी की तो आपको 1500 to 1800 सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। असिस्टेंट फैब्रिकेटर्स की रिक्वायरमेंट आई हुई है। इसमें 100 रिक्वायरमेंट्स है। जो सैलरी प्रोवाइड की जाएगी वो 1100 प्रोवाइड की जाएगी। मिग वेल्डर्स की रिक्वायरमेंट आई हुई है जिसके लिए सैलरी 1450 1450 से 1750 एडी प्रोवाइड की जाएगी। सीएनसी ऑपरेटर्स के लिए रिक्वायरमेंट आई हुई है। इसकी सैलरी 1500 से 1800 तक प्रोवाइड की जाएगी। क्रेन ऑपरेटर्स के लिए सैलरी 1500 से 1800 प्रोवाइड की जाएगी। अगर आप क्रेन ऑपरेटर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास यूएई का ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, तभी आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। इन सभी पोस्ट के लिए कंपनी द्वारा आपको फ्री फूड एंड अकोमोडेशन प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आपके पास गल्फ का एक्सपीरियंस है स्टील एंड फैब्रिकेशन स्ट्रक्चर इंडस्ट्री में तो आपको पहले प्रेफरेंस दिया जाएगा। इस जॉब को अप्लाई करने के लिए आपको दिए गए मेल ID seagull2021@gmail.com पर अपना डॉक्यूमेंट शेयर कर देना है। अगर आप मुंबई में लोकेटेड हैं तो सेगुल इंटरनेशनल कंसल्टेंसी का एड्रेस दिया गया है, आप वहाँ पर जाकर डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगले रिक्वायरमेंट ओमान के लिए आई हुई है जिसका शॉर्ट लिस्टिंग इन प्रोग्रेस में है। इसका वॉक इन इंटरव्यू 16 और 17 अगस्त को किया जाएगा। अगर बात करें डिजाग्नेशंस की तो इसमें प्लानिंग मैनेजर, साइट मेंटेनेंस मैनेजर्स, साइट मैनेजर्स, सीनियर QA/QC इंजीनियर्स मैकेनिकल, मटेरियल इंजीनियर्स कोऑर्डिनेटर्स, सीनियर प्लानिंग इंजीनियर्स, क्वांटिटी सर्वेस्ट मैकेनिकल, प्लानिंग कोऑर्डिनेटर्स, पाइपिंग इंजीनियर, फ्लेंज इंजीनियर्स, HSC इंजीनियर्स, HSC एडवाइजर्स, ट्रांसपोर्ट लॉजिस्टिक कोऑर्डिनेटर्स, सुपरवाइजर इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेशन, रिगिंग, हाइड्रो टेस्ट, मटेरियल HSC स्काफोल्डिंग, लॉजिस्टिक्स, मेंटेनेंस इंजीनियर्स, हाइड्रो टेस्ट इंजीनियर्स, QC इंस्पेक्टर्स, फॉरमैन हाइड्रो टेस्ट, हाइड्रोजेटर्स, फायर वाचर्स, मैनहोल वाचर्स, स्काफोल्डर्स, सीट मेटल फैब्रिकेटर्स, ट्रांसपोर्ट कोऑर्डिनेटर्स, जनरल फोरमैन, मेल नर्स, टाइम कीपर्स और परमिट एडमिन कोऑर्डिनेटर्स की रिक्वायरमेंट है। अगर आप इनमें से किसी भी जॉब के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास मिनिमम 5 to 15 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए ऑयल एंड गैस शटडाउन प्रोजेक्ट में, तभी आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। इन सभी डिजाग्नेशंस के लिए कंपनी द्वारा आपको फ्री फूड और अकोमोडेशन प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आप इनमें से किसी भी जॉब को अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको दिए गए मेल ID seagull@gmail.com पे अपना अपडेटेड रिज्यूमे सेंड कर देना है। इस जॉब के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर से संपर्क कर सकते हैं। अगर आप मुंबई में लोकेटेड हैं तो सेगुल इंटरनेशनल कंसल्टेंसी का एड्रेस दिया गया है, आप वहां पर जाकर डायरेक्टली विजिट कर सकते हैं। अगली रिक्वायरमेंट कतर के लिए आई हुई है। ये मदीना ग्रुप के लिए रिक्वायरमेंट आई हुई है। इसका क्लाइंट इंटरव्यू 18 और 19 अगस्त को किया जाएगा। अगर आप अम्बातुर, चेन्नई में लोकेटेड हैं तो 18 अगस्त को आप जाकर डायरेक्टली वॉक इन इंटरव्यू दे सकते हैं। अगर बात करें डिजाग्नेशंस की तो इसमें मैकेनिकल फिटर्स, पाइप फैब्रिकेटर्स, फायर वाचर्स, होल वाचर्स, रिगर्स, परमिट रिसीवर्स, QC इंस्पेक्टर्स, हैवी ड्यूटी ड्राइवर्स, मैकेनिकल टेक्नीशियंस, बस ड्राइवर्स, लाइट ड्यूटी ड्राइवर्स, फोकलिफ्ट ऑपरेटर्स, लॉजिस्टिक कोऑर्डिनेटर्स, वाल्व कोऑर्डिनेटर्स, PTW कोऑर्डिनेटर्स और फॉरमैन की रिक्वायरमेंट है। अगर आप इनमें से किसी भी जॉब के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास मिनिमम 3 to 7 ईयर का शटडाउन प्रोजेक्ट में एक्सपीरियंस होना चाहिए ऑयल एंड गैस इंडस्ट्री में, तभी आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। इन सभी डिजाग्नेशंस के लिए कंपनी आपको फ्री फूड और अकोमोडेशन प्रोवाइड करेगी। अगर आप इनमें से किसी भी जॉब के लिए इंटरेस्टेड अप्लाई करना चाहते हैं तो दिए गए एड्रेस पर जाकर आपको 18 और 19 अगस्त को वॉक इन इंटरव्यू अटेंड कर लेना है। अगर आप चेन्नई में लोकेटेड हैं तो सेगुल इंटरनेशनल कंसल्टेंसी का एड्रेस दिया गया है, आप वहाँ पर जाकर डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगले रिक्वायरमेंट भी कतर के लिए आई हुई है जिसका वॉक इन इंटरव्यू 16 और 17 अगस्त को किया जाएगा। अगर डिजाग्नेशंस की बात करें तो टेलर ड्राइवर, मैन लिफ्ट ऑपरेटर, HB ड्राइवर्स, बूम ट्रक ड्राइवर्स, फोकलिफ्ट ऑपरेटर्स, LV ड्राइवर्स, वैक्यूम सीवेज वाटर डीजल टैंकर्स ड्राइवर्स की रिक्वायरमेंट है। ये फ्री रिक्रूटमेंट है। अगर आप इनमें से किसी भी जॉब को अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको दिए गए मेल ID seagull2021@gmail.com पे अपना रिज्यूमे सेंड कर देना है। इस जॉब में जितने भी डिजाग्नेशंस के बारे में बताया गया है उस सारी डिजाग्नेशंस के लिए कंपनी द्वारा आपको फ्री फूड एंड अकोमोडेशन प्रोवाइड किया जाएगा। अगर आप ऑपरेटर्स ड्राइवर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास वैलिड या एक्सपायर्ड कतर का ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, तभी आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप मुंबई में लोकेटेड हैं तो सेगुल इंटरनेशनल कंसल्टेंसी का एड्रेस दिया गया है, आप वहाँ पर जाकर डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगले रिक्वायरमेंट ऑपरेशन मैनेजर्स के लिए आई हुई है। सेगुल इंटरनेशनल के हेड ऑफिस मुंबई के लिए रिक्वायरमेंट आई हुई है। अगर आप इस जॉब को अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास 5 to 10 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेवेंट फील्ड में। इस जॉब को अप्लाई करने के लिए आपको दिए गए मेल ID seagull@seagullindia.net पे अपना डॉक्यूमेंट शेयर कर देना है। जॉब के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर से संपर्क कर सकते हैं। अगर आप मुंबई में लोकेटेड हैं तो सेगुल इंटरनेशनल कंसल्टेंसी पे जाकर डायरेक्टली विजिट कर सकते हैं। अगले रिक्वायरमेंट दुबई के लिए आई हुई है। ये रिक्वायरमेंट लेंथ ऑपरेटर हॉरिजॉन्टल बोरिंग मैकेनिस्ट के लिए आई हुई है, जिसका वॉक इन इंटरव्यू 16 और 17 अगस्त को किया जाएगा। अगर आप इस जॉब को अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास ITI या SSC का सर्टिफिकेट होना चाहिए प्लस 5 to 10 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए
गल्फ में और इंडिया में, तभी आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। इस जॉब के लिए कंपनी आपको फ्री फूड एंड अकोमोडेशन प्रोवाइड करेगी। अगर आप इस जॉब को अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको दिए गए मेल ID seagullUAE2021@gmail.com पे अपना डॉक्यूमेंट सेंड कर देना है। इस जॉब के बारे में और अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर संपर्क कर सकते हैं। अगर आप मुंबई में लोकेटेड हैं तो सीगुल इंटरनेशनल कंसल्टेंसी का एड्रेस दिया गया है, आप वहाँ पर जाकर डायरेक्टली विजिट कर सकते हैं।